to our channel. एक हरे भरे जंगल में बहुत से जानवर रहते थे। जंगल में एक नदी भी थी, जहाँ जंगल के तमाम जानवर पानी पीते थे। इर्द गिर्द झाड़ियों के झुंड, उनमें बादाम अखरोट भी थे। फूलों की बहुतायत थी, जिसकी वजह से जगह जगह शहद के छत्ते लगे थे। शहद रीछ को बहुत मरगूब है। शहद का छत्ता देखकर उसके मुंह में पानी भर आया। एक पतले से दरख्त पर गिलहरी रहती थी। गिलहरी एक मेहनती जानवर है। दिन भर इधर उधर भागकर बादाम अखरोट और शहद का जखीरा रखती है, ताकि बुरे वक्त पर काम आ सके। गिलहरी एक साफ सुथरा जानवर है और अपने इर्द गिर्द का माहौल जर्द पत्तों और छोटी टहनियों से साफ रखती। एक दिन वो अपने घर में सफाई कर रही थी कि एक रीछ भटकता हुआ खुराक की तलाश में आ निकला। उसे देखकर गिलहरी दरख्त पर चढ़ गई। रीछ का ध्यान उसके घर की तरफ गया। उसने देखा कि वहाँ बहुत से बादाम अखरोट और शहद जमा है। उसने गिलहरी से कहा, इनमें से मुझे कुछ खाने को दो। गिलहरी ने कहा कि उसने बुरे वक्त के लिए संभाल कर रखे हैं। रीछ ने कहा, अब समझो बुरा वक्त आ गया है। अगर तुमने मुझे ना दिया तो मैं इस पतले दरख्त को हिलाऊंगा और ये सारी चीजें नीचे गिर जाएंगी। तुम मुंह देखती रहना, तुझे अपनी जान बचाना भी मुश्किल हो जाएगा। बेचारी गिलहरी बहुत परेशान हुई कि इस मुसीबत से कैसे निजात हासिल की जाए। वो देख रही थी कि रीछ डेल डोल वाला है। गुस्से में आ गया तो वाकई चीजें गिरा सकता है, जिससे सर्दियों में उसे मुश्किल आएगी। वो सोच में पड़ गई। आखिर उसे एक तरकीब जहन में आई। वो मुस्कुराई और कहा, मुझे ये अशिया देने में हर्ज नहीं, मगर ये बहुत ही थोड़ी सी हैं। इससे तुम्हारा पेट नहीं भरेगा और मेरे पास भी कुछ नहीं रहेगा। मुझे एक जगह का इल्म है, वहाँ बहुत सा शहद बादाम अखरोट हैं। ये सुनकर रीछ के मुंह में पानी आ गया। उसने जल्दी से कहा, जल्दी करो, मुझे वो जगह दिखाओ। गिलहरी ने कहा, मैं तुम्हारे ऊपर बैठती हूँ, वहाँ तक चलते हैं। रीछ खुशी खुशी मान गया। गिलहरी उसके सर पर बैठ गई और कहा, सीधा चलो, बाएं से दाएं चलो, उधर से बाएं, सीधे, इधर से दाएं, जरा तेज बाएं, दाएं। रीछ ज्यादा शहद के लालच में भागता रहा। गिलहरी ने कहा, अब रुक जाओ। रीछ की सांस फूल गई थी। गिलहरी ने उससे उतरते हुए कहा, सीधा गार में घुस जाओ, वहां शहद का बड़ा जखीरा मौजूद है, पेट भरकर खाना। रीछ जल्दी से गार में घुस गया। वो गार शेरों का मस्कन था। जब उन्होंने रीछ को बिला इजाजत गार में घुसते हुए देखा तो वो उस पर झपट पड़े। भूखे रीछ ने बड़ा मुकाबला किया, मगर शेरों के सामने ना ठहर सका और जान की बाजी हार गया। गिलहरी ने कुछ देर इंतजार किया। जब शेरों की आवाजें मध्यम हो गईं, तो वो समझ गई कि लालची रीछ अपने इंजाम को पहुंच गया। वो जंगली फूलों फलों को खाती अपने घर की तरफ रवाना हो गई। देखा बच्चों, लालच बुरी बला है। किसी गांव में एक माहीगीर रहता था। माहीगीर मछलियां पकड़कर अपना और अपने बेटे का पेट पालता था। एक मर्तबा माहीगीर मछलियां पकड़ने के लिए जा रहा था तो उसके बेटे ने उसे रोककर कहा, बागा, मैं मछली तो रोज देखता हूँ, मगर मैंने आज तक कछुआ नहीं देखा, इसलिए आज मेरे लिए कछुआ पकड़ कर लाना। ये सुनकर माहीगीर ने अपने बेटे से कहा, मैं कोशिश करूंगा, जाल में कछुआ फंस गया तो जरूर ले आऊंगा। माहीगीर अपने घर से निकलकर दरिया की तरफ रवाना हो गया। दरिया के किनारे पहुंचकर उसने अपना जाल निकाला और दरिया में फेंक दिया। कुछ देर बाद जब उसने जाल वापस खींचा तो उसमें कछुआ फंसा हुआ था। ये देखकर माहीगीर बहुत खुश हुआ। माहीगीर ने कछुए से कहा, मेरी किस्मत बहुत अच्छी है, क्योंकि मेरे बेटे ने मुझसे कछुआ लाने का कहा था। अब मैं तुम्हें अपने बेटे को दिखाने के लिए घर लेकर जाऊंगा, वो तुम्हें देखकर बहुत खुश होगा। ये सुनकर कछुए ने बड़ी अफसुर्दगी के आलम में माहीगीर से कहा, मुझे घर मत ले जाओ, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर आप मुझे घर ले गए तो मेरे बच्चे परेशान हो जाएंगे। ये सुनकर माहीगीर को कछुए पर तरस आ गया और उसने कछुए को वापस दरिया में छोड़ दिया। कुछ अरसा बाद माहीगीर बीमार होकर दुनिया से रुखसत हो गया।
कुछ वक्त गुजरा, फिर माहीगीर के बेटे ने अपने बाप का मछली पकड़ने वाला जाल उठाया और दरिया पर जा पहुंचा। शुरू में तो उसे खासी मेहनत करना पड़ी, मगर बाद में उसके जाल में मछलियां आसानी से फंसने लगी। एक रोज वो दरिया के किनारे अपना जाल डाले बैठा था। हवा खासी तेज चल रही थी। यकायक वो लड़खड़ाया और अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सका तो दरिया में गिरकर डूबने लगा। उस वक्त वो कछुआ माहीगीर के बेटे की मदद के लिए पहुंचा और उससे कहा, आज मैंने तुम्हारे बाप के एहसान का बदला दे दिया है। माहीगीर के बेटे ने कछुए से पूछा, मेरे बाप ने तुम पर क्या एहसान किया था? जवाब में कछुए ने उसे पूरा वाकया सुना दिया और कहा, इस तरह मैंने तुम्हारी जान बचाकर तुम्हारे बाप के एहसान का बदला उतार दिया है। जंगल में जहाँ रंग बिरंगे फूल खिले रहते थे और ठंडी हवा चलती थी, एक नन्हा सा पक्षी रहता था। उसका नाम चिन्नू था। चिन्नू बहुत प्यारा था, लेकिन वह बाकी पक्षियों की तरह मजबूत नहीं था। उसके पंख छोटे थे, इसलिए वह उड़ने से डरता था। हर सुबह जब सूरज निकलता तो जंगल के सारे पक्षी खुशी खुशी आसमान में उड़ते, गाने गाते और बादलों के साथ खेलते। चिन्नू नीचे पेड़ की टहनी पर बैठकर उन्हें देखता और गहरी सांस भरता। वह सोचता, काश मैं भी उनकी तरह उड़ पाता, लेकिन अगर मैं गिर गया तो? एक दिन जब चिन्नू अकेला और उदास बैठा था, तभी वहां एक सुंदर तितली आई। उसके पंख रंगीन थे और आवाज बहुत नरम थी। तितली मुस्कुराकर बोली, चिन्नू, डरने से कुछ नहीं मिलता। छोटे छोटे कदम लो और हिम्मत रखो। चिन्नू ने हैरानी से पूछा, अगर मैं गिर गया तो? तितली बोली, जो गिरता है वही उड़ना सीखता है। चिन्नू ने हिम्मत की। उसने पहले अपने पंख हिलाए, फिर पेड़ की एक छोटी टहनी से धीरे से छलांग लगाई। वह थोड़ा नीचे आया, लेकिन गिरा नहीं। अगली बार उसने और जोर लगाया। हवा ने उसका साथ दिया और अचानक चिन्नू हवा में था। वह उड़ रहा था। चिन्नू खुशी से चहचहाने लगा। नीचे सारे जानवर खुश हो गए। खरगोश, हिरन और गिलहरी सब ताली बजाने लगे। चिन्नू ने सीख लिया था कि हिम्मत और कोशिश से हर मुश्किल आसान हो जाती है। उस दिन के बाद चिन्नू रोज उड़ता था, लेकिन कभी घमंड नहीं करता। वह सबको यही सिखाता था, सीख, जो खुद पर विश्वास रखता है वही जरूर सफल होता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक चूहा सड़क के किनारे लगे दरख्त की जड़ में अपने बिल के बाहर बैठा हुआ था। उसका भी दिल चाहता था कि बस की सैर करे। अचानक एक बस उसके सामने आकर रुकी। उसने देखा एक औरत और मर्द बस में सवार होने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। औरत के कोट पर आहिस्ता से चढ़ने लगा। औरत और मर्द बस में चढ़ने की जल्दी में थे और वो बड़े इत्मीनान से कोट की जेब में बैठकर उनके साथ बस के अंदर पहुंच गया। ड्राइवर ने कहा, अपना अपना किराया इस संदूकची में डाल दे। चूहे ने देखा कि पहले मर्द ने और फिर औरत ने कुछ पैसे संदूकची में डाल दिए। वो सोचने लगा कि ये किराया क्या बला है। चूहा ड्राइवर के पांव के पास जा खड़ा हुआ और कई दफा कोशिश की कि उससे कुछ कह सके। उसने ड्राइवर को अपनी तरफ मुतवज्जो भी किया, लेकिन वो बस चलाता रहा। चूहे ने सोचा, ये तो सुनता ही नहीं, क्यों ना इसकी टांगों पर चढ़कर घुटने पर चढ़ जाऊं तो फिर मेरी बात सुनेगा। जब वो ड्राइवर के घुटने पर पहुंचा तो उसने उल्टे हाथ से इस तरह उछाला कि वो एक मोटी औरत पर जा गिरा। वो एकदम चिल्लाई, ओई चूहा, और खड़ी होकर इधर उधर होने लगी। चूहा झट भागकर नशिस्तों के नीचे जा छुपा, लेकिन औरतों में भगदड़ मच गई। ड्राइवर ने बस रोक दी। सब लोग चूहा तलाश करने लगे, मगर वो ऐसी जगह छुपा बैठा था कि उस पर किसी की नजर ना पड़ सकी। जब सब लोग बैठ गए तो उसने इत्मीनान का सांस लिया। ड्राइवर ने बस चला दी। चूहे ने इधर से उधर से झांक कर बाहर देखने की कोशिश की,
नशिस्तों के नीचे चल फिर कर देखा ताकि बाहर का नजारा कर सके, लेकिन कामयाबी ना हुई। सिर्फ मुसाफिरों के पांव नजर आ रहे। इतने में उन्हें एक चमकीली सलाख नजर आई जो बस के अंदर छत तक लगी हुई थी। उसके सहारे वो छत पर चढ़ गया। छत पर बैठकर चूहे को बाहर की हर चीज दिखाई देने लगी। दफतन बस एक मोड़ पर मुड़ी, जिससे धचका लगा। चूहा खुद को लुढ़कने से न बचा सका और घंटी की जंजीर पर आ गिरा। घंटी बजनी शुरू हो गई। ड्राइवर ने ख्याल किया कोई मुसाफिर उतरना चाहता है। वो धचके से चली। चूहा फिर घंटी की जंजीर पर आ गिरा और टन टन करके घंटी फिर बजने लगी। चूहे ने सोचा शायद ड्राइवर मुझे परेशान करने के लिए बार बार घंटी बजा रहा है। ड्राइवर ने अगले मोड़ पर फिर बस रोक दी। चूहा जंजीर से छलांग लगाकर फिर सलाख पर चढ़ गया। घंटी बजनी बंद हो गई। जब कोई ना उतरा तो ड्राइवर ने बस चला दी। अचानक चूहे के कान के पीछे खारिश सी हुई और उसने खुजाने के लिए अपना पांव उठाया, लेकिन खुद को संभाल ना सका और एक बार फिर जंजीर पर गिर पड़ा। घंटी बजने लगी। चूहा दिल में कहने लगा, बड़ी सुस्त रफ्तार बस है, इससे ज्यादा तेज तो मैं पैदल चल सकता हूं। अगले मोड़ पर उतर जाऊंगा। चुनांचे जब ड्राइवर ने अगले मोड़ पर बस रोकी तो वो चमकती हुई सलाख से नीचे उतर आया और पिछले दरवाजे से छलांग लगाकर बाहर निकल गया। नीचे उतरकर चूहे ने ड्राइवर का शुक्रिया अदा किया कि उसने उसे मुफ्त में बस की सैर करा दी, लेकिन ड्राइवर ने कुछ भी ना सुना और बस चल पड़ी। आइंदा के लिए चूहे ने बस में सफर करने से तौबा कर ली। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।